दोस्तों, हर मोहब्बत की एक अपनी कहानी होती है। कुछ कहानियां अधूरी रह जाती है और कुछ कहानियां आखिरी अलविदा बनकर दिल में बस जाती है। तो आज मैं आपके लिए ऐसी ही एक कहानी लेकर आई हूँ जिसका नाम है द लास्ट गुड बाय। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए आगे बढ़ते हैं। देयर लव स्टोरी बिगेन ए स्मॉल कॉलेज कैंपस। उनकी मोहब्बत की कहानी एक छोटे से कॉलेज कैंपस में शुरू हुई थी। इशिता was a shy girl, always lost in her books. इशिता एक शर्मीली लड़की थी जो हमेशा अपनी किताबों में खोई रहती थी। विहान on the other hand was full of life and laughter. विहान इसके उलट जिंदगी और हंसी से भरा हुआ था। The first time their eyes met, time seemed to stand still. जब पहली बार उनकी नजरें मिली तो जैसे समय ठहर गया। Vihan's smile had stolen Ishita's heart in that very moment. उस पल विहान की मुस्कान ने इशिता का दिल चुरा लिया था। Days turned into weeks and weeks into months. दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में बदल गए। Their friendship blossomed into a sweet love story. उनकी दोस्ती धीरे धीरे एक प्यारी मोहब्बत में बदल गई। They would sit together in the library, sharing notes and dreams. वो लाइब्रेरी में साथ बैठकर नोट्स और सपने बांटा करते थे। For Ishita, Vihan was not just a friend; he was her safe place. इशिता के लिए विहान सिर्फ एक दोस्त नहीं बल्कि उसका सुरक्षित ठिकाना था। One rainy evening, Vihan confessed his love to Ishita. एक बरसाती शाम को विहान ने इशिता से अपने प्यार का इजहार किया। Her heart raced, but her eyes sparkled with happiness. उसका दिल तेजी से धड़कने लगा, लेकिन उसकी आंखों में खुशी चमक रही थी। Their love became to talk of the campus. उनका प्यार कैंपस की चर्चा बन गया। Every corner of the college echoed with their laughter. कॉलेज का हर कोना उनकी हंसी से गूंजता था। But not every story finds its happy ending. लेकिन हर कहानी का अंत सुखद नहीं होता। After graduation, life pulled them in different direction. ग्रेजुएशन के बाद जिंदगी ने उन्हें अलग अलग राहों पर खींच लिया। इशिता had to move abroad for higher studies. इशिता को आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाना पड़ा। विहान stayed back working in his family business. विहान यही रह गया और अपने पारिवारिक व्यापार में लग गया। Their last meeting before Ishita left was filled with silence. इशिता के जाने से पहले उनकी आखिरी मुलाकात खामोशी से भरी थी। They didn't say much, but their eyes spoke 1,000 words. उन्होंने ज्यादा कुछ कहा नहीं, मगर उनकी आंखों ने हजारों बातें कह दी। And then came the last goodbye with tears they couldn't stop. और फिर आया वो आखिरी अलविदा आंसुओं के साथ जिसे वो रोक न पाए। Years passed and life changed its colors. साल बीत गए और जिंदगी ने अपने रंग बदल लिए। इशिता was now a successful writer living in Mumbai. इशिता अब मुंबई में रहने वाली एक सफल लेखिका बन चुकी थी। विहान had expanded his family business into a big company. विहान ने अपनी पारिवारिक बिजनेस को एक बड़ी कंपनी में बदल दिया था। Faith, however, had its own plans. लेकिन किस्मत की अपनी ही योजनाएं होती है। One evening at a friend's wedding, they saw each other again. एक शाम एक दोस्त की शादी में उनकी नजरें फिर से मिली। For a moment, time froze, just like it had years ago. एक पल के लिए समय ठहर गया, बिल्कुल वैसे ही जैसे सालों पहले हुआ था। Vihan's eyes still had the same warmth. Ishita remembered. विहान की आंखों में अब भी वही गर्माहट थी जिसे इशिता याद करती थी। Ishita's smile carried both joy and pain of the past. इशिता की मुस्कान में अतीत की खुशियां और दर्द दोनों झलक रहे थे। They talked like old friends, hiding the storm in their hearts. वो पुराने दोस्तों की तरह बातें करने लगे, दिल के तूफान को छुपाते हुए। Every word brought back memories they thought were forgotten.
उनकी हर बात वो यादें लौटा रही थी जिन्हें वो भुला चुके थे। The days after the wedding were filled with unexpected meetings. शादी के बाद के दिन अनचाही मुलाकातों से भरे हुए थे। विहान एंड ईशिता फाउंड excuses to see each other again. विहान और ईशिता एक दूसरे से मिलने के बहाने ढूंढने लगे। They laughed together like the old days never ended. वो साथ में हंसते जैसे पुराने दिन कभी खत्म ही न हुए हो। But deep inside they knew life was different now. लेकिन अंदर ही अंदर वो जानते थे कि अब जिंदगी बदल चुकी थी। ईशिता was engaged to someone abroad. ईशिता की सगाई विदेश में रहने वाले एक व्यक्ति से हो चुकी थी। विहान had responsibilities he couldn't walk away from. विहान पर ऐसी जिम्मेदारियां थी जिनसे वो मुंह नहीं मोड़ सकता था। One evening they met at the same college rooftop. एक शाम वो उसी कॉलेज की छत पर मिले। The silence between them spoke louder than words. उनके बीच की खामोशी शब्दों से ज्यादा बोल रही थी। Tears welled up in Ishita's eyes as she whispered, "This is our last goodbye." ईशिता की आंखों में आंसू भर आए जब उसने फुसफुसाकर कहा, यह हमारा आखिरी अलविदा है। विहान्स हार्ट सेटर्ड बट ही स्माइल्ड फॉर हर सेक. विहान का दिल टूट गया मगर उसने उसके लिए मुस्कुरा दिया. They hugged one final time, holding on as if to stop time itself. उन्होंने आखिरी बार गले लगाया जैसे समय को रोक लेना चाहते हो. And under the fading sunset, they let go. और ढलते सूरज के नीचे उन्होंने एक दूसरे को छोड़ दिया. As Ishita walked away, every step felt heavier than her soul. जैसे जैसे ईशिता दूर जाती गई उसका हर कदम उसकी रूह से भारी लगता था. Vihan stood still, watching the love of his life disappear into the crowd. विहान वही खड़ा रहा, अपनी मोहब्बत को भीड़ में खोते हुए देखता रहा. He whispered softly to himself, some goodbyes last forever. Some goodbyes last forever. उसने धीरे से खुद से कहा, कुछ अलविदा हमेशा के लिए होते हैं. Years later, whenever Ishita wrote about love, Vihan's smile appeared in her words. सालों बाद जब भी ईशिता प्यार पर लिखती, उसकी लिखाई में विहान की मुस्कान झलक उठती. And Vihan, in the silence of the empire, often looked at the sky and whispered her name. और विहान अपने साम्राज्य की खामोशी में अक्सर आसमान की ओर देखता और उसका नाम फुसफुसाता. Their hearts never stopped loving, but their lives never found the same road again. उनके दिलों ने कभी मोहब्बत करना नहीं छोड़ा मगर उनकी जिंदगियां कभी एक ही राह पर नहीं आई. That was the truth of their story. Love eternal, but together never again. यही उनकी कहानी की सच्चाई थी. प्यार हमेशा का मगर साथ कभी नहीं. तो दोस्तों उनके दिलों ने कभी मोहब्बत करना नहीं छोड़ा मगर उनकी जिंदगियां कभी एक ही राह पर नहीं आई. यही उनकी कहानी की सच्चाई थी. प्यार हमेशा का मगर साथ कभी नहीं. और यही थी द लास्ट गुड बाय. कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना. अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना. थैंक यू.